आलू की सब्जी के साथ पूड़ी का मज़ा तो अलग ही आता है। ये घी या तेल में डुबकी लगाने वाली पूड़ी नहीं, ये एयर फ्राई पूड़ी है। इसके साथ सूखी आलू की सब्जी तैयार करेंगे। जैसे मैं बना रही हूँ आप उस तरह ट्राई कीजिएगा। बहुत ही आसान सी रेसिपी है। ये आलू की सूखी सब्जी तैयार हो गई। इधर पूड़ी की तैयारी करेंगे। आटा लिया, नमक और दूध डाल के इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब आटा गूँथ कर तैयार हो गया। आप इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं। पूड़ी ज़्यादा पतली नहीं बेलनी। पानी बॉयल हो गया, उसमें पूड़ी डाल दी। घी या तेल में जैसे पूड़ी ऊपर आती है उस तरह पानी में भी ऊपर आ जाएगी। जब ये ऊपर आ जाए तो आप इसे पलट दें। कुछ सेकंड के लिए रखेंगे और निकाल के कपड़े पर रख देंगे। 180 डिग्री पर 5 या 7 मिनट के लिए आप पूड़ी को रखें। आप 4 पूड़ी इसमें बना सकते हैं, छोटी छोटी। इंजॉय।